السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شاہد میاں. پروگرام خوابوں سے تعبیر تک اس سفر میں اور ایشین ٹریڈ ٹی وی کے حوالے سے آج ایک ایسی شخصیت میرے ساتھ موجود ہے جن کا میں تعارف کرانے جا رہا ہوں. بظاہر تو وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. ناظرین، آج میرے ساتھ ایک ایسی آرگنائزیشن کی ہیرو ہیں موجود جن کی سٹوری میرے پاس ہے، ٹھیک ہے، جنہوں نے ملک پاکستان میں ایک ایسی سروس متعارف کرائی جس کا ہم سوچ سکتے تھے، جس کا ہم خواب دیکھتے تھے، کیونکہ وہ انٹرنیشنلی جو اسٹیبلش کنٹریز ہیں اس میں تو وہ سکسیز تھی، لیکن پاکستان جیسے ترقی پذیر ملک میں اس طرح کی سروس کو لے کر آنا، اس خواب کو پورا کرنا، اس ابھی تک اس کو لے کے چلنا، یہ بہت بڑی چیز تھی. جی ہاں، میں ذکر کر رہا ہوں ریسکیو 1122 کی، اور میرے ساتھ موجود ہے ریسکیو کے بانی اور ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر رضوان نصیر صاحب. سر السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ویلکم ٹو مائی شو. ڈاکٹر صاحب، بہت ساری چیزیں ہیں، میرے پاس وہ ورڈز بھی کم ہیں، تعارف بھی نہیں ہے کہ میں آپ کا تعارف اتنے میں کرا سکوں، کیونکہ آپ کی خدمات بہت بڑی ہیں، اور مجھے نہیں سمجھ آ رہی میں کیسے اس کو سٹارٹ کروں آپ سے پوچھنا. سب سے پہلے ڈاکٹر صاحب، میں آپ کی سٹوری جاننا چاہوں گا، سکسیس سٹوری، جیسا کہ ہمارا فارمیٹ ہے خوابوں سے تعبیر تک، ٹھیک ہے. آپ بچپن میں کیسے تھے، کیا سوچتے تھے، اور آپ نے کیا سوچا تھا کہ یہ جو خواب آپ دیکھ رہے ہیں یہ پاکستان جیسے کنٹری میں ممکن ہو پائے گا؟ اور آج الحمدللہ یہ ادارہ اتنا فعال اور کمپریہنسیولی کام کر رہا ہے کہ 2004 میں یہ ادارے کی بنیاد رکھی ہے، اور اب تک مجھے پتہ چلا ہے کہ 46 لاکھ، یعنی کہ آپ جو لوگوں کو ریسکیو کر چکے ہوئے ہیں، یہ بہت بڑے ریکارڈ ہے. جی پلیز ڈاکٹر صاحب. بچپن میں میں سوچا کرتا تھا اور ایک دعا بھی کیا کرتا تھا کہ میں اپنے ملک کے لیے کچھ کر سکوں، اور یہ مجھے بھی سمجھ نہیں آتی تھی، لیکن ایک جس کو کہتے ہیں ایفرٹ یا دل میں ایک حسرت سی ہوتی تھی کہ میں کچھ کر سکوں. اور وہ کرتے کرتے جب ہم نے ابھی فائنل ایئر میں تھا، جس وقت ہم نے پہلی اسٹڈی کی، اور اس وقت ہمیں یہ پتہ چلا کسی حادثے ایمرجنسی میں 95% چانس یہ ہے کہ آپ کو کوئی بھی ایمبولینس نہیں ملے، اور تربیت یافتہ ایمرجنسی عملہ تو تقریباً 100% نہ فائر سروسز میں تھا نہ ہماری ایمبولینس سروسز میں تھا، تو وہ آپ کو نہیں ملے گا. تو اس لیے 5% کو صرف ایمبولینس ملتی تھی، اور وہ بھی وہ لوگ تھے جن کو کہیں پہ علاج نہیں ہو سکتا تھا، کسی باہر کے اسپتال میں، تحصیل میں، کچھ اور، تو ان کو ڈال کے گاڑی میں تو ان کو بھیج دیا جاتا تھا. یہ ایک جو چیز تھی وہ ایک بہت بڑی، مجھے افسوس بھی ہوتا تھا. باہر جب ہم دیکھتے تھے کہ برطانیہ دیکھ لیں، آپ امریکہ دیکھ لیں، کہیں پہ بھی، تو وہاں پہ یورپ میں یہ سروسز موجود تھی، جہاں پہ آپ فوراً نمبر ڈائل کریں تو ایمبولینس سروس بھی مل جاتی تھی، دوسری سروسز بھی ملتی تھی. ہم نے جب لاہور شہر میں دیکھا تو 50 ایمبولینسز تھیں، لیکن لوگوں کو نہیں ملتی. تو ہم نے یہ دیکھا کہ نہ تربیت یافتہ عملہ ہے نہ نظام ہے. ہم نے کوشش شروع کی اس وقت کہ جو ہمارے موجودہ محکمے ہیں، اس طرح شہری دفاع ہو گیا، اس طرح فائر سروسز ہو گئی، بلدیہ کی، ان کو فعال بنایا جائے، ایک اچھا نظام بنا دیا جائے تاکہ جو ہمارے پاس موجودہ وسائل ہیں ان کو صحیح طریقے سے استعمال کر سکیں. یعنی وہ اسپتالوں کی ایمبولینسز تھی بھی، وہ سوائے مریضوں کو شفٹ کرنے کے لیے باقی سارے دوسرے کاموں کے لیے استعمال ہو سکے. تو اس لیے کوئی ایسا نظام نہیں تھا جو ہماری بہت اچھی، جو ہماری کچھ نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز ہیں، جو فلاحی ادارے ہیں، ان کے پاس بھی جو ایمبولینسز تھیں، وہ بعد میں جس وقت پیشنٹ ڈیڈ ہو جاتا تھا یا اس کے بعد پیشنٹ کو اپنے گھر لے کے جانا ہے، اس کے لیے تو آج بھی وہ اچھا کام کر رہے ہیں، اس وقت بھی کام کر رہے تھے، لیکن جو ایکچوئل ایمرجنسی جیسی ہوتی تھی کہ آپ نمبر فوراً ڈائل کر رہے ہیں اور آپ کی فوراً مدد مل جائے بغیر امیر غریب کا فرق رکھے، بغیر آپ کو تربیت یافتہ لوگ آ جائے، وہ نہیں تھا. سو ہم نے جب سب اداروں سے کوشش کی، ہم نے ایمرجنسی پریپیئرنس ڈیزاسٹر مینجمنٹ پروگرام پنجاب میں شروع کیا، وزارت داخلہ میں 2001 اور 2002 میں ہم نے قومی ریفارمز کروائے کہ ہم شہری دفاع کو ایک مؤثر ادارہ جو ہے بنا سکیں. جب سورے کچھ ان کے پاس موجود تھا لیکن وہ کرنا ہی نہیں چاہتے تھے، جب کوئی نہ کرنا چاہے تو وہ پھر ہزار ایکسکیوزز بھی دیتا ہے، اور کسی سے زبردستی آپ کام نہیں کرا سکتے. تو اگر کوئی ولنگ ورکر نہیں ہے تو اسے آپ زیادہ دیر نہیں کرا سکتے. تو اس لیے انہوں نے جس وقت نہیں کیا، بہت مایوسی ہوئی مجھے، سب نے کہا ڈاکٹر صاحب، ہم نے کہا تھا نا یہ امریکہ نہیں یہ پاکستان ہے، اور یہاں پہ سروس نہیں بن سکتی. میں نے سوچا شاید واقعی میں پاگل ہوں کہ میں نے اپنا ذاتی ہسپتال، پریکٹس، کیریئر سب کچھ چھوڑ کے جا کے اس چیز پہ کام شروع کر دیا، اور واقعی یہ پتہ نہیں ہو بھی سکتا ہے یا نہیں. تو جب پنجاب میں ہم پہنچے اور واپس آ گیا میں لاہور اسلام آباد سے، تو لیکن ایک دل میں تھا کہ یار یہ کرنا ہے، کیوں نہیں ہم کر سکتے.
तो हम कोशिश करते रहे कि यहाँ पे शहरी दिफा को फाल अदारा बनाए, लेकिन फिर हमें पंजाब में वज़ीर आला साहब ने चौधरी साहब थे उनकी तरफ से ये कि हमने आप इसको भूल जाए, आप एक नई एम्बुलेंस सर्विस शुरू करें। एंड आई थिंक ये बहुत अच्छा डिसीजन था कि हमने एक नई सर्विस को फिर बुनियाद उसकी रखने का एक हमें अपॉर्चुनिटी मिली, और वहाँ से जिस वक्त हमने एक नया आगाज किया एक एम्बुलेंस सर्विस का, और सिर्फ 14 एम्बुलेंसेज के साथ और 2 रेस्क्यू व्हीकल्स की मदद से हमने ये आगाज वहाँ से किया। और उसमें जो हमारा था उस वक्त, जिस वक्त हमने इस पूरे सिस्टम को शुरू किया और पहली बार हमने एमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियंस की जो है वो ट्रेनिंग शुरू की। वेरी गुड। और ये अब ये था कि हमारा उस ट्रेनिंग और ये जो हमने एम्बुलेंसेज भी पहली बार पाकिस्तान में डेवलप की एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के ऊपर, ये सिर्फ सुजुकी डिब्बा नहीं जिसमें डेड बॉडी उठा के आपने ले जानी है किसी की डेड बॉडी ले जानी, बल्कि एक प्रॉपर एम्बुलेंस सर्विस को शुरू किया। लोगों ने कहा जी फटाफट बाहर से गाड़ी मंगवाए, डॉक्टर बैठाए चलाते। मैंने कहा जी देखिए, एक तो ये है कि गाड़ियाँ जो आती हैं अगर उनको मेंटेन नहीं कर सकेंगे तो ये चलेंगी नहीं, दूसरा अगर आपके पास तरबीत याफ्ता स्टाफ नहीं है तो उसका हाल ये नहीं कि आप डॉक्टर बैठा दें जो 3 महीने बाद चला जाएगा, सिर्फ वो चलने के लिए आएगा नौकरी की खातिर और उसके बाद वो चला जाएगा। तो मैंने कहा ये सिस्टम इस तरह से नहीं चल सकता, आज डॉक्टर हमारे अस्पतालों में नहीं है तो हम एम्बुलेंस सर्विस पर कहाँ चलाएंगे दुनिया में। इसके लिए एमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन होते हैं जिनको बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है, अगर नहीं है तो हम ट्रेन करेंगे। पहली बार मैं खुद एक डॉक्टर था तो वी स्टार्टेड दी ट्रेनिंग ऑफ एमरजेंसी पैरामेडिक्स और एमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन हमने पहली बार ट्रेन किए पाकिस्तान के अंदर, एम्बुलेंसेज यहाँ पर डेवलप करवाई। और वो जब सब लोगों ने देखना शुरू किया और उनका 7 मिनट में उन्होंने पहुँच जाना, जिस तरीके से उन्होंने रिस्पॉन्ड करना और उनकी पेशा वराना तरबियत, तो उसके बाद तो फिर वो एक सिलसिला ऐसा शुरू हुआ कि हर कोई आज कहता है जी मेरे इलाके में बना। तो उस वक्त 12 जिलों में बनी, पहले 12 शहरों में बनाई, बड़े फिर सारे जिलों में उसकी एक्सपेंशन को अप्रूव किया गया, फिर उसके बाद अब तहसील लेवल पे इस वक्त एक्सपेंशन जारी है, वो फिर एक सिलसिला जो है वो शुरू हो गया। उसके एक साल बाद पूरे हमने अक्टूबर 2004 में शुरू किया और अक्टूबर में फिर अगले 2005 में जलजला आ जाता है। जलजले में हमने देखा कि एक बेबसी सी है, बर्तानिया से टीमें आ रही है, बाहर से टीमें आ रही है, हमारा अपना कोई लोग ट्रेन नहीं है कि रेस्क्यू कर सके। तो हमने फिर एक साल बाद उसके 2006 में अक्टूबर 2005 हमने रेस्क्यू टीम बनाई और आज हमारी हमने 3 मीडियम जो है वो डिजास्टर रिस्पॉन्स टीम्स और स्मॉल टीम्स तमाम जिलों में जो है वो हमने बनाई है। और आज हमें बड़ी खुशी है कि आज हमारी पाकिस्तान की पहली टीम थी जो कौम मुत्तहिदा के साथ रजिस्टर हुई। वेरी गुड। ये जो हमारी जो डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स थी, सो ये बहुत बड़ा चैलेंज था, हमने उसको किया ताकि आइंदा से हमें बाहर से ना लोगों को बुलाना पड़े बल्कि हम अपनी हमारे पास रिस्पॉन्स की कैपेबिलिटी हो। तो अगर अब तक देखें तो हमारी 63 लाख लोगों को हमने रेस्क्यू किया हमारी एम्बुलेंस सर्विस ने और तकरीबन हमारा औसत रिस्पॉन्स टाइम जो 7 मिनट रहा 7 मिनट, तो ये एक वाकई इंटरनेशनल अचीवमेंट है। और इसी सिर्फ यही नहीं, अगर आप देखें कि जब हमें जलजले में इसके बाद जो शहर थे बड़े बड़े शहरों में एक्सपेंशन हुई और उसमें इतने अब लाहौर शहर जहाँ पे मैं शुरू में देखता हूँ 2004 में जो उसका साइज था और आज अगर आप देखें तो कितना एक्सपेंड कर गया है, तो और ट्रैफिक में जितना इजाफा हुआ तो उसकी वजह से हमें रिस्पांस में मुश्किल हो रही थी। तो हमने मोटरबाइक एम्बुलेंस सर्विस शुरू की और अब तक मोटरबाइक एम्बुलेंस सर्विस ने तकरीबन 2.5 लाख से ज्यादा एमरजेंसीज को मैनेज किया है और अपना 4 मिनट का औसत रिस्पांस टाइम बरकरार रखा है जो कि इंटरनेशनली भी एक अचीवमेंट है। सो ये छोटी चीजें नहीं थी, एम्बुलेंस सर्विस बनाना, रेस्क्यू सर्विस बनाना, फिर उसके बाद हमने फायर पे पहुंच जाते थे तो बल्दिया की फायर सर्विस जब तक पहुंचती थी वो ऐसी आग जो है वो बुझने के करीब होती थी या वो खुद जल के रुक जाता था, वो कोई निजाम नहीं था। तो फायर सर्विस का उन्होंने रिव्यू करने को कहा तो हमने कुछ तजावीज दी, उन्होंने कहा ये भी आप जो है इस पर भी इस्टेब्लिश करें, तो बहुत मुश्किल था। फिर हमने इसके लिए स्पेसिफिक स्कॉटलैंड से हमने किया तो स्कॉटलैंड में जो हमारे नुमाइंदगान है वहाँ पे उन सब ने बड़ी हेल्प की, तो हमने ट्रेनिंग हमने सबसे बड़ा कहा क्योंकि मैं डॉक्टर हूँ, फायर फाइटिंग की हम जब तक ट्रेनिंग नहीं हासिल करेंगे तो तब तक हम इस चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो मुझे याद है पहले 6 ऑफिसर्स को हम लेके वहाँ पर ट्रेनिंग के लिए गए, हमने पहली फिर फायर सर्विस को जो है वो इस्टेब्लिश किया एक जदीद फायर सर्विस को। और अब तक अगर आपको बताऊँ तो हमने वहाँ से लाहौर शहर से 2007 में जो आगाज़ किया था एक जदीद फायर सर्विस का, आज वो सारे ज़िलों में गई है और अब तक हमने 1,22,000 से ज़्यादा फायर इंसिडेंट्स पर रिस्पॉन्ड किया है और उसमें अब तक हम सिर्फ बरवक्त रिस्पॉन्ड और पेशा वराना फायर फाइटिंग की बदौलत अब तक हम 350 अरब से ज़्यादा के नुकसान बचा चुके हैं। सो ये देखिए ये सारी चीज़ें मुमकिन हैं। आज जो बुनियादी एक हक है किसी को भी एमरजेंसी सर्विस में मत
फॉरन मदद मिलने का, वो हमने लोगों को प्रोवाइड किया है कि एक नंबर सबको पता है, जिस तरह यूरोप में आई 112 है, हमारा 112 है, जो पहले दो हिंसे हैं उस पर वो डायल करें तो अमीर गरीब का फर्क रखे बगैर उसी तरह सर्विसेज मिलती है जिस तरह किसी का बिल इम्तियाज है। बिल इम्तियाज डॉक्टर साहब, सबसे बड़ी बात ये है और कि बिल इम्तियाज सर्विस, ठीक है, और आप ये सारा सेहरा डॉक्टर रिजवान और उनकी टीम को जाता है, नो डाउट कि ये वही ख्वाब है जो भी नामुमकिन था, जो हम सोच भी नहीं सकते थे पाकिस्तान में, जिस तरह से आपने बताया कि गली मोहल्लों में अभी आपकी मोटर बाइक हम देखते हैं कि पहुंच जाती है, रिस्पॉन्ड दे रही है और किसी को कोई शिकायत भी नहीं ऐसी, और आपने अखलाकी तौर पर इंसान की कदर के लिए उस काम किया है, लाइक जिस तरह से आप बता रहे थे कि एम्बुलेंस में एक लाश पड़ी है और हम देखते थे वो एम्बुलेंस जब आती थी स्ट्रीट में तो वो यानी कि घर वाले वो बॉडी को रिसीव करते थे, साथ पैसे भी देते थे उसको, ठीक है, तो बड़ी वो तजलील वाला काम था, तो आपने अखलाकी तौर के ऊपर ये काम करके एक इंसानियत के लिए बहुत बड़ा काम किया। ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, मैं ये सोचा करता था कि क्या बात है कि उस वेस्ट ने जो हम कहते हैं कि वो मुसलमान नहीं है, उन्होंने तो ये सर्विसेज आज इतने 100 साल पहले बना ली, 50-60 साल पहले उनकी वहां पे सर्विसेज बनी, पहले उन्होंने साइकिल पे भी बना ली, घोड़ा गाड़ी पे भी एम्बुलेंस बना ली है, उसके बाद वो बनाया, तो हम ये क्यों नहीं बना सके। तो मैं बड़ा सोचा, सिर्फ एक फर्क मुझे मिला, वो था रिस्पेक्ट फॉर ह्यूमन, रिस्पेक्ट इंसानी जिंदगी की, जहाँ पे कदर नहीं हुई वहां पे उन्होंने सारे निजाम उसके गिर्द बनाए ताकि एक इंसान को बेहतर तरीके से हर तरीके से उसको एक फैसिलिटेट किया, जैसे जब इमरजेंसी हो तो ये ना सोचे कि किसकी सिफारिश ढूंढू, किधर डायल करूं, कौन, वो टाइम ऐसा नहीं होता, ऐसा टाइम नहीं होता, उन्होंने अपने सिस्टम बनाए। सिर्फ रिस्पेक्ट फॉर ह्यूमन लाइफ का एक फर्क है, तो हम जब तक वो नहीं लाते तब तक हमारे ना लोगों में रवैये चेंज आ सकता है, ना हम प्रिवेंशन की तरफ फोकस कर सकते हैं, ना हम सेफ्टी की तरफ फोकस कर सकते हैं, ना हमको वो बेसिक है जी, वो बेसिक है, ना हमको इमरजेंसी सर्विस प्रोवाइड कर सकते थे। तो हमने लोगों को भी अपने खास तौर पे जो लड़कों को हमने स्पेसिफिकली कहा अपने रेस्क्यूअर्स का, वो ये था कि आपका हौसला इखलाक बहुत अच्छा होना चाहिए, कि वाकई जब आप किसी के जाए दुख दर्द में या इमरजेंसी में जब आप जाके उससे पेश आए तो आपको बेहतरीन पेशावराना अंदाज से पेश आना चाहिए और अच्छे तरीके से पेश आना चाहिए ताकि उसकी परेशानी को कम कर सके। डॉक्टर साहब, आपकी इस जामिया खिदमात पर फख्र अली बात यह है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने आपको सितारा इम्तियाज से नवाजा, तो सर हाउ डू यू फील, कैसा आपको लग रहा है कि आज इस जो आपके ख्वाब था, जो एक बेबी था जो आज जवान हो चुके एक अदारे की तरह, दरख्त की तरह, ठीक है, और जिसके तुम्हें 12,000 मुलाजमीन हैं और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पंजाब में ये फाल अदारा है, तो सर कैसा फील करते हैं आप? मैं समझता हूँ जी, मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने एक मुझे इस मौजूद काम के लिए चुना, फिर उसके बाद एक बहुत मुश्किल काम था क्योंकि रुकावटें बड़ी आती हैं, काम जिस वक्त लोग आके तजावीज़ देते थे और मैं कहता था आओ चलो इस पे काम शुरू करते हैं तो वो कोई करने को तैयार नहीं होता था, तजवीज़ें देने को सारे लोग बैठे होते थे लेकिन जब एक्चुअल काम का स्टेज आती थी और वो एंड में फिर आपके पास बड़ी छोटी सी टीम थी जिससे हमने आगाज़ किया, और कभी मैंने ये नहीं सोचा था कि इतना बड़ा ये चीज़ बनेगी, और बस हम काम पे लगे रहे और ये बड़ा एक मुश्किल फैसला था बिकॉज आप जब देखें आपका अपना स्कूल, मैंने एक्शन कॉलेज से तालीम हासिल की और मेरे साथ जितने लोग थे वो कोई या बड़ी बिजनेस में थे या उनकी ज़मीनें थी काफ़ी, तो एक मेरे पास भी एक सारा प्रोफेशन था, अपना हॉस्पिटल, अपनी सारी चीज़ों को छोड़ के आके एक आके इस चीज़ पर काम करना, जहाँ पर हर वक्त आपको रेजिस्टेंस है कि जी ये बन ही नहीं सकता, ये अमेरिका नहीं है, ये पाकिस्तान है, तो मैं भी कभी सोच में पड़ जाता था यार मैं बेवकूफ हूँ कि मैं अपना सारा कुछ छोड़ के आके ये बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, ना कि आपको मोटिवेट किया जाता, मोटिवेट किया जाता। तो हमने हालांकि इतनी मुश्किलात आती थी लेकिन मैंने कभी अपने नीचे स्टाफ को ये ट्रांसफर नहीं हो रही थी, उनको मैंने कहा कि हमें काम करना है, अल्लाह ताला ने हमें एक स्पेसिफिक काम के लिए चुना है और लोगों को हमें ये एहसास तहफ़ देना है। अल्लाह ताला का शुक्र है कि मैं तमाम रेस्क्यूअर्स पे भी फख्र करता हूँ जो एज अ टीम एज अ फैमिली फिर हमने काम किया, एक फैमिली ये एस्टैब्लिश की, दूसरी फैमिली जो मेरी घर वाली थी वो नाराजी रहती थी कि लगता है आपने रेस्क्यू से कब शादी कर ली, लेकिन जब तक आप ये सेक्रीफाइस नहीं करता कोई इंसान, जब तक ये जाके आप पेन और एफर्ट नहीं लेते तब तक सिस्टम या इदारे नहीं बनते, जब तक उनको अंदर आप अपनी जात से आपको बालातर होकर जाके सेक्रीफाइसेस कर आपको जाके ये चीजें जब तक नहीं बनाते तब तक इदारे नहीं बनते। कायदे आजम ने कितने सारे सेक्रीफाइस किए
उनको अपनी फैमिली वहां छोड़नी पड़ी, इधर आके जिन हालात में जिस तरह से मूव करके पाकिस्तान बना, तो सब लोगों ने वहां से मूव किए, उन्होंने कितना सेक्रीफाइस किया, उसके बाद ये पाकिस्तान बना। तो इसलिए मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा एक एफर्ट होती है, अल्लाह ताला का शुक्र है कि हम ये कर सके। एंड मैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का शुक्र गुजार हूँ कि उसने जो है वो इसको एक्नॉलेज किया और हमें जो अवार्ड से नवाजा। नहीं, नो डाउट डैट सब आपकी खिदमत ही ऐसी है और ये अवार्ड तो बहुत बड़ी चीज़ है जो आपको दिया गया है। डर सब अब्दुस्तार ईदी, बल्कि मैं जब अब्दुस्तार ईदी की भी लाइव पढ़ता हूँ ना, तो मेरे अपने ख्याल में अगर मैं ये वर्ड कहना चाहूँ आपके लिए कि आफ्टर उनकी शख्सियत के मुताबिक बाद अगर कोई शख्सियत हमारे पास मौजूद है आपके रूप में रेस्क्यू के रूप में, तो वो आप हैं। तो डॉक्टर साहब, मैंने आपकी पिक्चर्स भी कोई देखी हैं, कोई आपकी लाइब्रेरी में, इस ऑफिस में भी अब्दुस्तार ईदी साहब के साथ, तो क्या आप उनसे इंस्पायर थे कोई? क्या था ऐसा? हमारी इनिशियल जो सारी एफर्ट रही, क्योंकि देखिए दो लेवल पे मैनेजमेंट है, एक है इमरजेंसी यानी अस्पताल से पहले की, जहाँ पे कोई भी इमरजेंसी होती है, आपको कॉल आती है, आपने वहाँ पे जाना है, लोगों को रेस्क्यू करना है, सही तरह शिफ्ट करना है, तो वो अगर आप उसमें आपको तरबियत का सामना भी चाहिए, इक्विपमेंट भी चाहिए, वो नहीं था। लेकिन जब अस्पताल से एक पेशेंट डिस्चार्ज होता था या डेड बॉडी एक शहर से दूसरे शहर जानी, उसके लिए बहुत अच्छा निज़ाम ईडी साहब ने कायम किया, जिस पर सरकार का या दूसरों का कोई ऐसा सिस्टम नहीं था। तो हमारी कोशिश ये रही कि 2000 से 2002 तक मेरी कोशिश, हमारी ईडी साहब से मैं बार बार मिला भी और उनको मैंने ये कन्विंस करने की कोशिश की कि आपने ये निज़ाम तो बना दिया, लेकिन अपनी सर्विस में तरबियत याफ्ता हमला थोड़ा सा ड्राइवर, थोड़ा सा पढ़ा लिखा, उसको हम ट्रेनिंग करा देंगे, ठीक है, और थोड़ा सा उसमें इक्विपमेंट दे दें, क्योंकि जब उसने एक ज़िंदगी बचाने जाना है तो वो जिस वक्त जाए तो उसको पता हो कि क्या करना है। तो इनिशियली हमारी 2 साल ये था, इस तरह हलाल अमर था, हमने इन महकमों से जाके कोशिश की कि हम इनको इस्तेमाल करते हुए एक निज़ाम बना सकें। अनफॉर्चुनेटली जब वो इमरजेंसी सर्विस की तरफ जो तरबियत याफ्ता होना चाहिए था, इक्विपमेंट, बहुत चीज़ें नहीं कर सके, फिर हमने ये सर्विस को शुरू करना पड़ा। बट एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन थी कि ईदी साहब ने किस तरीके से कुछ भी ना होते ये पूरा एक सिस्टम बनाया एम्बुलेंस सर्विस का पूरे पाकिस्तान में, उनके ईदी होम्स थे और फिर इतनी सारी चीज़ें थी, और एक बंदा अगर लगे तो किस तरह से क्या कर सकता है, ये एक बहुत बड़ी मेरे लिए इंस्पिरेशन थी कि यार देखो इन्होंने भी तो शुरू किया और क्या इस्टेब्लिश कर दिया है, तो हम क्यों नहीं कर सकते। और जहाँ पे ये एक स्टेट की जिम्मेदारी होती है कि इमरजेंसी में कोई नौजवान शहरी सड़क पे पड़ा पड़ा मर जाए, तो उसको हम फौरन बरवक्त मदद का एक निज़ाम बना सकें, तो वहाँ से फिर हमें ये आइडिया आया। जहाँ पे भी मैंने बाहर ट्रैवल करना, क्योंकि मेरा एक शौक था, तो मैंने उस मुल्क का निज़ाम स्टडी करना, और जब भी कोई मेडिकल कॉन्फ्रेंस पर भी गया होता था, कुछ और थी, हमें और लेक्चर देने जाता था बाहर मुल्क में, तो वहाँ पर मैं इन चीज़ों को ज़रूर रिव्यू करता था। तो वो एक जब फिर हमें चैलेंज जब दिया गया इधर, तो फिर हमने उस चैलेंज को एक्सेप्ट करते हुए, और एक बहुत बड़ा, हालांकि ना मतलब दफ्तर था, ना जगह थी, कुछ भी नहीं था, और जहाँ से अपने फिर सिलसिले का आगाज किया, पहला स्टेशन हमारा अक्टूबर में कायम हुआ, जनवरी में हमें इजाज़त मिली थी, जून तक हमारे पास फंड भी नहीं थे, वो सारे लैब्स कर गए होते किसी और डिजिटल सर्विसेज पे, हमने उसके बावजूद अपनी चीज़ों को जो है वो रखा और चलते चलते प्लान किया, और उस तरह से हमने इसको पहली बार ट्रेनिंग की खुद बाहर से, हमने इंटरनेशनल लोगों से, मैंने रिक्वेस्ट की दोस्त बाप से कि वो आए देखें ताकि हम अच्छा एक मैार इसका इंश्योर कर सकें। तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसकी बदौलत पीपी ने बड़ी टू दिस। गुड, तो डॉक्टर साहब ये पंजाब के कितने शहरों में हमारी सर्विस अवेलेबल है? आज पंजाब के तमाम 36 अजला में सर्विस की एक्सपेंशन हो गई है, छोटे बड़े तमाम, जी तमाम अजला, उसके साथ जो बड़ी तहसीलें हैं उनमें एक्सपेंशन है, बाकी की तहसीलों में इस वक्त एक्सपेंशन जारी है। लेकिन ये सिर्फ अपने पंजाब को ही नहीं की हमने, बल्कि ये सर्विस जो है खैबर पख्तूनख्वा को हमने हेल्प किया, बाकायदा टेक्निकल असिस्टेंस खैबर पख्तूनख्वा में बनी है, गिलगित बल्तिस्तान में बनी है, इसी तरह ईजीके में कुछ एक निज़ाम बना है, वहाँ पर पूरा उस तरह नहीं है, लेकिन यह कि वहाँ पर भी आई होप कि वो मौसर निज़ाम, क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद ये अब सूबों के पास है, तो वो भी निज़ाम बना सके। और इसी तरह हमने बलोचिस्तान और सिंध को भी हेल्प दी है, वहाँ पर हमारे एम्बुलेंस सर्विस जो बनी वो हमने उनको लोगों को ट्रेन किया और उनको टेक्निकल मुआवजत फराहम की ताकि वहाँ पर सर्विस बन सके। इसी तरह बलोचिस्तान में हमने कुछ लोग ट्रेन करके बेचे, आई होप कि वो लोग भी ये निज़ाम बना सकें, फिर उसमें तरबियत याफ्ता लोग आ सकें और फिर उनको इक्विपमेंट दें ताकि वो चला सकें। बिकॉज ये हमारा एक यकीन रहा है कि अगर आज हम अच्छे लोग ट्रेन करके किसी भी जिले में या तहसील में भेज देंगे वो सर्विस को चला लें, वरना आपके पास बेहतरीन इक्विपमेंट। मैं जब गया शहरी दिफा की टास्क फोर्स पर मैं था, तो मुझे याद है कई जगहों पर मैं गया जहाँ पर उनके पास 10-10 साल से इक्विपमेंट पड़ा था, उन्होंने कहा सर ये किस लिए है? तो आपके पास, मैं समझता हूँ पाकिस्तान के अंदर वसाइल की कमी नहीं है, हमें सिर्फ अपने सही निज़ाम बनाना है, हमें गवर्नेंस का निज़ाम को ठीक करना है, और सबसे बड़ी अकाउंटेबिलिटी है हमारी परफॉर्मेंस अकाउंटेबिलिटी के, जो हमें जिम्मेदारी दी गई है क्या वो हमने सही तरीके से पूरी की है या नहीं की है। अगर आप वो नहीं करते तो मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हैं।
तो फाइनेंशियल अकाउंटेबिलिटी तो करते हैं आप बाद में, लेकिन सबसे पहले ये तो पूछिए कि जिस बंदे का वो काम था उसने वो काम भी किया या नहीं किया। तो ये जब तक हम अपनी सोच को, स्पेशली सरकार में भी हम सोच को नहीं बदलते कि जी हमें काम करना है और ये पर जो है कोई बंदा कहते ना काम करोगे तो गलती होगी ना तो काम ही ना करो, काम ही ना करो। तो इसलिए अगर आपकी सोच ये बन जाए तो वो फिर मुल्क तरक्की नहीं करते, तो हमें इस सोच को बदलना है। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब। सी पैक आज का बहुत हॉट इशू है पाकिस्तान में और एक गेम चेंजर भी है। तो पंजाब में सी पैक के ऊपर काफ़ी काम हो रहा है, ठीक है। तो आप क्या समझते हैं सी पैक जहाँ जहाँ पर है वहाँ पर रेस्क्यू तो डेफिनेटली होगा भी, तो उस हवाले से आपका अदारा कुछ कर रहा है यानी कि कुछ प्लान्स? ना सिर्फ रेस्क्यू ने ये शुरू किया बल्कि हमने ट्रॉमा रजिस्ट्री का प्रोग्राम शुरू किया, और ट्रॉमा रजिस्ट्री आज हम पहला पूरा डिपार्टमेंट है जिसने बाकायदा डेटा इकट्ठा करना शुरू किया कि हादसा क्यों हो रहे क्यों होते, और उसमें हमने देखा कि 900 से ज़्यादा हादसा सिर्फ रेस्क्यू मैनेज कर रहा है पंजाब में डेली बेसिस पे, सिर्फ अभी रेस्क्यू करता है बाकी तो कितना बड़ा नंबर है। और तो हमने फिर जो रोड सेफ्टी स्ट्रेटजी पे काम करना शुरू किया उसमें हमने सूबे को भी हेल्प की, और इसी तरह हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन है और हाईवेज है नेशनल हाईवे अथॉरिटी उनके साथ भी हमने मोटरवे पुलिस के साथ हमने ये एक सिलसिला शुरू किया। उसमें जो आज नेशनल रोड सेफ्टी स्ट्रेटजी है और अक़वामे मुत्तहिदा का जो डिकेड फॉर एक्शन फॉर रोड सेफ्टी यानी कि जो 10 साल हम मना रहे हैं, इसमें हमने जो सबसे बड़ी अमवात और सबसे बड़े इस वक्त जो लोग जख्मी होते हैं वो किसी क्राइम से नहीं होते, किसी बॉम्ब ब्लास्ट से नहीं होते। जितने चंद हजारों लोग जो बॉम्ब ब्लास्ट से डेथ हुई होगी वो हर 2-3 माह में ट्रैफिक हादसा में उनकी डेथ होती है या वो जख्मी होते हैं, और सोचे वो जब वाहिद कमाने वाला घर का उसके साथ क्या गुजरती है। तो जहाँ पे हम आज सी पैक जा रहे हैं जहाँ पे इतनी सारी ट्रांसपोर्टेशन होनी है, तो वहाँ पे एक नेशनल रोड सेफ्टी स्ट्रैटेजी है जिसको हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। उसका जो पोस्ट क्रैश जो पांचवा पिलर था जिसमें तक जब तो हादसा हो तो फौरन उनको बर वक्त मदद मिल सके और पेशा वराना मदद मिल सके, उस पर उन्होंने हमारा मॉडल को स्टडी किया है, और इसी मॉडल को अब पूरे पाकिस्तान के अंदर सी पैक के साथ साथ भी रेप्लीकेट करने का जो है वो दिया गया है सजेशन, ताकि ये सिर्फ कुछ इलाके तक महदूद न रहे बल्कि पूरे पाकिस्तान के लोगों को और स्पेशली जो सी पैक के ऊपर ट्रैवल कर रहे हैं उनकी हाईवेज को हम सेफ बना सकते हैं। बल्कि सार्क कंट्रीज के हवाले से भी कुछ मैंने सुना था कि आप लोग, हमारा जब ये मॉडल बना तो ये एक मॉडल पूरे सार्क ममालिक के लिए एक मॉडल है आज, और इंडिया ने भी कुछ अगर देख के हमारे सिस्टम को फिर उन्होंने कुछ अपनी चीजें डेवलप करने की बाद में साथ साथ कोशिश की। बट हमारा जब 2004 में हमने ये सिलसिला शुरू किया और वी वर अ मॉडल, सो मॉडल नॉट ओनली फॉर ऑल प्रोविंसेस ऑफ पाकिस्तान बल्कि हमारे जो बाकी सार्क के ममालिक हैं उनके लिए भी ये एक मॉडल है, और ये सबसे बड़ा मॉडल जो है देखें इंटीग्रेटेड इमरजेंसी सर्विसेज का मॉडल जिसमें एम्बुलेंस रेस्क्यू फायर सर्विसेज आपको एक आपस में एक इंटीग्रेटेड मॉडल है। इससे हमारी रिसोर्स सेविंग बहुत हुई है, मतलब एक ही स्टेशन है उसमें एम्बुलेंस भी है रेस्क्यू भी फायर है, बाहर उनके अलहदा स्टेशन होते हैं अलहदा रिसोर्सेज लगते हैं अलहदा वो, तो ये एक बड़ा कॉस्ट इफेक्टिव मॉडल हमने दुनिया में जो है वो एक मुतारफ कराया है। और ना सिर्फ ये बल्कि ये एक इंटीग्रेटेड इमरजेंसी सर्विसेज का एक मॉडल सिर्फ सार्क ममालिक के लिए बल्कि इंटरनेशनली भी मॉडल। डॉक्टर साहब ये नया पाकिस्तान है, ठीक है, नई गवर्नमेंट है, आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं नई गवर्नमेंट से इस अदारे को मजीद फाल बनाने के लिए? मैं समझता हूँ जी आज यहाँ पे हम दो चीजें करने जा रहे हैं, एक तो ये है कि जो नए पाकिस्तान के अंदर ये ना हो कि सिर्फ इस तरह नॉर्थ ऑफ पाकिस्तान में ही सर्विस बन गई तो साउथ ऑफ पाकिस्तान के लोगों को सर्विस ना मिले। सो ये मैं उम्मीद करता हूँ कि जो नए पाकिस्तान के अंदर सब पूरे पाकिस्तानियों को एक जैसे सर्विसेज एक जैसे स्टैंडर्ड सारे जो है वो मिल सकेंगे, तो उन लोगों को सुबों को हम ये सर्विसेज प्रोवाइड कर सकेंगे। साथ ही साथ हमें एक मौसर हमत अमली बनानी है कि हमें जिस तरह इमरजेंसीज में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, ट्रैफिक हादसा हैं दूसरे हैं 900 के करीब फैमिलीज डेली मुतासर होती हैं, तो एक बहुत बड़ा नंबर है, आज हमें उसकी प्रिवेंशन पे बड़ा इफेक्टिव रोल प्ले करना है। तीसरा हम सबको एक जिम्मेदार शहरी बनना है, उसके लिए हमने कम्युनिटी सेफ्टी प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसमें इस साल हम 10 लाख वॉलंटियर रेज करने जा रहे हैं ताकि हर घर में एक फर्स्ट एडर हो, और उसको हम साथ साथ ये सिखाते हैं कि वो एक जिम्मेदार शहरी बने कि अपना इलाका मैंने सरसब्ज़ और शादाब रखना है, हमने अपने इलाकों को बेहतर करना है, वरना हम अरबों रुपए की सड़क बनाते हैं जी और उसके बाद हम उसके अपने घरों के थड़े जो है ऊंचे कर देते हैं और जो कूड़ा है वो अपना निकाल के ड्रेन में फेंकते हैं ताकि जब अगली बार पानी खड़ा हो वो ड्रेनें ब्लॉक हो चुकी हो, पानी सड़क के ऊपर खड़ा रहे और वो सड़क टूट जाए, और उसकी वजह से जो सड़कें टूटने की वजह से अरबों रुपए का नुकसान है, एक तो सड़क टूट गई
वहां से फिर जो ट्रैफिक चल रही है उसकी प्रॉब्लम, सड़क दोबारा बनेगी उस पर पैसा। और सबसे बड़ी चीज, लोग ये नहीं रियलाइज करते कि जब वो सड़क टूटी हुई है, आपका कोई भाई है, आपका कोई वालिद है, आपका कोई भी जानने वाला है, रिश्तेदार है, वो जिस वक्त उसमें खड्डे में उसकी मोटरसाइकिल लगती है, वो गिरता है, उसका सर फटता है या उसके बाद डेथ हो जाती है, उसका कौन जिम्मेदार है? ये हमें सोच बदलनी है कि हमारा ये पाकिस्तान है, हमारा ये मुल्क है। अगर आज हम एक वसाइल लगाते हैं, हम उनको मेंटेन नहीं रखते, हुकूमत ने एक सड़क बना दी, हुकूमत ने आपके लिए चीज बना दी, अब आप उसको मेंटेन नहीं रखते, तो उसका नुकसान सबका नुकसान है। तो ये नए पाकिस्तान में हमें सोच को तब्दील करना है, हमें जिम्मेदार शहरी बनना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जहाँ पे नया पाकिस्तान बनेगा वहाँ पे तमाम पाकिस्तान के लोगों को ये रेस्क्यू सर्विसेज एक तो मिल सकेंगी, और दूसरा हम मिलकर, हमें ज्यादा खुशी तब होगी जब हम सेफ्टी के ऊपर काम करते हुए कल सुबह उठूं तो ये पता चले कि कल कोई इमरजेंसी नहीं है। सो हमें वो दिन हम देखना चाहते हैं, नए पाकिस्तान को एक महफूज पाकिस्तान बना सकेंगे, जहाँ पे तमाम शहरियों को उनका बुनियादी हक मिलेंगे, कि इमरजेंसी में उनको बर मदद का निजाम मिलेगा, और हम मिलकर बढ़ती हुई इमरजेंसी की शराब को कम कर सकते हैं महफूज पाकिस्तान। जैसे आपका विजन है माशाल्लाह, रोशन विजन के साथ आप काम कर रहे हैं, मैं पर्सनली आपकी पर्सनैलिटी से बहुत इंस्पायर हूँ, कि इतने स्मार्ट और इतने एनर्जेटिक एक ऑर्गेनाइजेशन के जो बानी हैं आप, और डीजी के तौर पर काम कर रहे हैं, तो ये मसले राय हम सब के लिए। डॉक्टर साहब, आखिर के बच्चों के टाइम की कमी होती है और आपका भी टाइम काफ़ी कीमती है, कोई ऐसा कॉम्प्रिहेंसिव मैसेज आप पब्लिक को देना चाहिए? वैसे तो आपका पूरा जितनी हमारी डिबेट हुई है पूरा मैसेज ही है, तो एशियन ट्रेड टीवी के हवाले से प्लेटफॉर्म से आप दे सकते हैं। मैं लोगों से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि जब भी इमरजेंसी हो तो फौरन पर वक्त इमरजेंसी में 112 डायल करें, और बिना वजह किसी सूरत भी इमरजेंसी नंबर को डायल ना करें, ये बड़ा जरूरी है कि जैसे ही आपको इमरजेंसी हो हमें पर वक्त 112 डायल करें, क्योंकि जब आप हमें पर वक्त डायल करेंगे तभी हम आपकी पर वक्त मदद के लिए आ सकते हैं। नंबर दो, जब भी आप रेस्क्यू की गाड़ी को देखें और उसको सायरन उसका ऑन हो, इसका मतलब यह कि किसी इमरजेंसी पे जा रहे हैं, तो उनको फौरन रास्ता दें अपनी गाड़ी को बाएं हाथ पे कर लें, ताकि वो फौरन आपके ही किसी जानने वाले को हो सकता है बचाने के लिए जा रहे हो तो वहां तक पर वक्त वो पहुंच सके। तीसरी चीज जो ये है कि जहां पे आज हम लोग आपकी मदद के लिए मौजूद हैं, मेरी सबसे अपील होगी खसूसन मोटरसाइकिल वाले, चूंकि जो हादसात होते हैं उसमें 83% से ज्यादा जो है वो मोटरसाइकिलें हैं, तो इसलिए घर वालों को जो है खुद खसूसी तौर पर ड्राइवर और उसके साथ जो लोग हैं, मैं उन सबसे ये अपील करूंगा कि आज रेस्क्यू आपकी जो है वो मदद के लिए मौजूद है, आपके रेस्क्यू के लिए मौजूद है, लेकिन अपनी जानों को खतरे में मत डालें। आप एक्सट्रीम बाई लेन में चले, मोटरसाइकिल की स्पीड 50 किलोमीटर से ऊपर ना लेके जाए, साइड मिरर जरूर इस्तेमाल करें, और एम्बुलेंस जो हेलमेट है वो साथ इस्तेमाल करें जिसको आपने प्रॉपरली स्ट्रैप किया हो, ताकि खुदा ना खास्ता अगर कहीं पे आप गिरे तो सर लगने से आपको सर की चोट ना आए जो कि जानलेवा हो सकती है। तो इसलिए ये चीजें यकीनन अमल करें, और जो भी लोग, अगर आप अपने भाई या आपके जो भी घर वाले हैं या आपके रिश्तेदार हैं, अगर आपको अजीज हैं, तो उनको ये कहें कि इन चीज़ों पर अमल करें, ताकि हम वाकई इन बढ़ती हुई इमरजेंसी को भी कम कर सकें। जी नाज़रीन, ये थे डॉक्टर रिजवान नसीर साहब, एक ऐसा मसीहा जो जिन्होंने अपने डिपार्टमेंट में अपने इदारे को खड़ा किया और एक ख्वाब को तकबील तक पहुंचाया। इस सफ़र में, ख्वाबों की इस तबीर के सफ़र में हम चलते हैं अगली मंजिल की तरफ, अगली दफ़ा किसी एक नई पर्सनैलिटी के साथ मिलते हैं। डॉक्टर साहब, आपका भी अगेन बहुत बहुत शुक्रिया, आप अपने इतना कीमती टाइम हमें दिया। थैंक यू वेरी मच, बेस्ट ऑफ लक।